لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله صحابي رسول حضرت ابو طلحه انصاري رضی اللہ تعالی عنہ آپ بیان فرماتے ہیں ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ صبح کے وقت اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پر نور چہرے پر خوشی کے آثار تھے. صحابہ کرام بڑے مردوان نے اس کا سبب پوچھا تو کریم آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی نے پیغام بھیجا ہے کہ اے محبوب آپ کا جو امتی آپ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھے گا میں اس کے لیے 10 نیکیاں لکھوں گا, اس کے 10 گناہ مٹا دوں گا, 10 درجات بلند کر دوں گا اور اتنی ہی رحمت بھی بھیجوں گا. رب کی رحمت بہت بڑی ہے, یہ جو ہمارا سانس باہر آ رہا ہے یہ بھی بہت بڑی رحمت ہے, واپس چلا جائے یہ بھی رحمت ہے. ایک یہ جہاں ایک وہ جہاں ان دو جہاں کے درمیان ہے فاصلہ ایک سانس کا, چل رہی تو یہ جگہ رک جائے تو وہ جگہ. تو سانسیں رب کی اتنی رحمت ہے کہ صرف اس کو ہی شمار کرنے جائیں یا اسی کے متعلقات دیکھیں کہ جن کی وجہ سے یہ سانسیں آ رہی جا رہی ہیں ان پر غور کریں تو ہمیں پتہ لگے کہ یہ کتنی بڑی رحمت ہے. کروڑوں اربوں کھربوں کے حساب سے آکسیجن اللہ ہمیں بغیر پیسوں کے دے رہا ہے, لینی پڑ جائے گا پھر پتہ لگے کتنی مہنگی ملتی ہے آکسیجن. آنکھیں ہمارے پاس ہے اللہ نے ہمیں دی, یہ کتنی بڑی رحمت ہے. یہ ایک ایک رحمت بتا رہا ہوں میں. آنکھ اللہ نے کتنی خوبصورت رحمت دی ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت کی ہے, اس میں اتنے فنکشن اللہ نے ڈال دیے ہیں, ہزاروں خربوں میگا پکسل اس کے اندر اللہ نے فنکشن ڈال دیے ہیں کہ لال کو لال سمجھ جاتی ہے, پیلے کی طرف جب جائے تو کہہ دیتی ہے کہ یہ پیلا ہے, ہرے کی طرف جائے تو پہچان لیتی ہے کہ ہرا ہے, لال کی طرف جائے تو یہ بتا دیتی ہے کہ یہ لال ہے. تو کتنے فنکشن اللہ تعالیٰ نے اس میں ڈال دیے ہیں. کان کو دیکھیں, کان کے فنکشن اپنے ہیں. کان میڈیکل ریسرچ کے مطابق 24 آور 24 گھنٹے اپنی ورکنگ میں ہوتا ہے, کام میں لگا رہتا ہے. اس کا کام ہے سننا, آپ سو رہے ہیں تب بھی یہ سنتا ہے, اگر نہ سنے تو ہم اٹھیں نہ کبھی, الارم بجتا ہے سنا تبھی تو اٹھے نا. اس کے فنکشن ایسے ہیں کہ یہ آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے کہیں سے بھی آواز آئے سن لے. آنکھ کے فنکشن اپنے کے سامنے دیکھے پیچھے نظر نہ آئے, کان اگر ادھر والا ہے تو ادھر کی بھی سن لے گا, ادھر والا ہے تو ادھر کی بھی سن لے گا, اور زبان کی طرف جائے تو جیسے ہی اس کے اوپر کڑوا لگے تو فوراً بتا دیتی ہے, میٹھا لگے تو پھر دل کرتا کھا جاؤ, کھٹا لگے تو پھر بتا دیتی ہے. تو یہ رب کی رحمتیں چند میں نے گنوائی ہیں, اور ایک مرتبہ درود پڑھنے والے پر اللہ 10 رحمتیں بھیجے اس کی وہ 10 رحمتیں کا عالم کیا ہوگا. اور وہ 10 رحمتیں تو کل بروز قیامت پتہ لگے گی کہ یہ اللہ کی رحمت کتنی بڑی تھی. ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ نے دیکھا قبر پہ کے پاس ایک شخص کھڑا ہوا ہے اور رو رہا ہے,
बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला ने पूछा क्यों रो रहे हो, कहते अजीज था। फरमाया कि बताओ कि ये जो कब्र के अंदर मौजूद है इस वक्त इसकी क्या तमन्ना हो सकती है। बाहर वाले से पूछा अजीज के मुतालिक, वो कहने लगा कि इसकी तमन्ना सबसे बड़ी ये होगी कि या अल्लाह मुझे एक मरतबा फिर दुनिया में भेज दे, मैं सारी जिंदगी जो है ना आखिरी दम तक तेरी इबादत करता रहूंगा। बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया कि जा बताओ इसकी तमन्ना पूरी हो सकती है। कहने लगा नहीं हो सकती पूरी। कहा जो ये तमन्ना कर रहा है कि वापिस आऊं फिर इबादत करूं, क्या वो वक्त तेरे पास नहीं है? तेरे पास तो ये वक्त मौजूद है ना, तू तो मरने के बाद तमन्ना नहीं कर रहा ना, तेरे पास तो जिंदगी के लम्हात मौजूद है, तो जो तमन्ना इसकी है वो तू क्यों पूरी नहीं कर सकता? तो ये जो हमारे सांस अभी चल रहे हैं ये हमारे लिए लम्हा लम्हा, ये सेकंड सेकंड हमारे लिए रहमत रहमत और हर जगह पर रहमत है। हम रब की बारगाह में पैसे खर्च करते हैं ये ना सोचे कि हम खर्च कर रहे हैं, बल्कि ये सोचे कि जो हमारी जेब से निकल के रब की बारगाह में चला गया है ये हमारे पैसों का नसीब है कि रब ने अपनी बारगाह में कबूल कर लिया है। वरना आजकल इस कदर ना अहली और बेबाकी बढ़ती जाती है कि अल्लाह की राह में खर्च करना, इसका एक हिस्सा ये भी है कि अपने वालिदैन के ऊपर खर्च करना, वालिदैन को देना, वालिदैन की खिदमत करना। हमारा पैसा 1,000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 ,
पैसों का नसीब है कि वालिदैन पे लग गया है, लेकिन इस वक्त जो हालात ऐसे हो चुके हैं कि दुनिया की मोहब्बत में इस कदर मगन हो चुके हैं, हम इतने गढ़ चुके हैं कि हम वालिदैन को देते हुए कतराते हैं। आज वालिदैन मर जाए ना, आज मर जाए तो सबसे पहले बढ़कर मैं बोलूंगा कि नहीं कोई भी एक रुपया नहीं लगाएगा, मैं लगाऊंगा। अरे भाई जब जिंदा थे तब क्यों नहीं लगा रहे, कब्र में चले गए अब कहते हैं कि नहीं मैं इसके ऊपर फूल डालूंगा, पैसे का हार मैं डालूंगा। अरे जब जिंदा हो तब कभी हार ला के दिया वालदा को, कभी फूल ला के दिया वालदा को कि वालदा तुझसे आज बड़ी मोहब्बत का इजहार करने का दिल कर रहा है, मैं आपके लिए फूल लेकर आया हूं। कफन के लिए बोलेंगे नहीं मेरे पैसे लगेंगे, मैं दूंगा। लेकिन दुनिया के अंदर कभी दिल किया कि एक मास्टर सिलवा के आपको बोलूं आपको ये आप पहन ले आपके ऊपर बड़ी अच्छी लगती है, कभी मोहब्बत के अंदर वालिद से इजहार किया हो, कभी मोहब्बत से अपने वालिद की पेशानी को चूमा हो, कभी मोहब्बत के साथ वालिद का हाथ पकड़ के दबा के बोला हो, सीने से लगाकर थोड़ा और जोर से दबाया हो मोहब्बत के साथ। मां और बाप को इससे बड़ा कुछ भी नहीं चाहिए। आप खरबों ला के कदमों में रखते हैं इसकी तमन्ना नहीं है, उसको सिर्फ उस चीज की तमन्ना है कि आप दो घड़ी उसके साथ बैठ के बात कर ले। एक ऐसे खानदान को मैं जानता हूं, जरा सुनिएगा, पैसा उसके पास इतना है कि लोग लाइन में खड़े होकर पैसे देने के लिए तैयार है कि मेरे ले लो पहले मेरा काम कर दो, इतना पैसा है, सर खुजाने का टाइम नहीं है उसके पास, घर से फोन आता है फोन को देखने का टाइम नहीं है, फोन को उल्टा करके रख दिया, फोन बजता रहे उठा के नहीं देख रहा किसका बज रहा है, इतना काम है उसका। और वालदा ने एक मरतबा कहा कि बेटा मेरी उम्र ज्यादा हो गई है, अब हाथ से कपड़े नहीं धोए जाते, मुझे 15,000 रुपए दे दो मैं मशीन लाऊंगी। अब दिलों को छलनी करने वाला जो जुमला उस बेटे ने बोला, कहा मां वापिस कैसे करोगी, किस कदर ना अहल और नालायक वो बच्चा होगा कि करोड़ों अरबों लाखों कमा रहा हो लेकिन वालदा को देते हुए कुछ
पीछे के वापिस कैसे करो। वालिदा को इनकी तमन्ना नहीं है, वालिद को इस चीज की तमा नहीं होती, उनको सिर्फ मीठे बोल की जरूरत होती है। दो मीठे बोल अगर आप बोल दें, काम वालिद रही करना होता है, आप सिर्फ इतना बोल दें कि अबू जान आप परेशान ना हो, हम आपके साथ खड़े करना उन्होंने, लेकिन आपकी ये जुमला उनको और स्ट्रॉन्ग कर देगा, खड़ा कर देगा। हम इस तरफ दूर है। बाजी बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला ने अल्लाह के वली गुजरे, नाम सुना होगा, ये वो बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला ने, खैर इनकी अलग हिस्ट्री पे बताऊंगा, अल खैर मुख्तसर ये है कि आप काबे में गए, काबे के गिर्द चक्कर लगा रहे हैं, एक शख्स ने खिलाफ काबा पकड़ा हुआ है और रो रहा है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़े जा रहा है, रब की बारगाह में गिड़ गिड़ा रहा है, तौबा कर रहा है, और हातिफ से गैर से आवाज आ रही है, मुझे तेरे लब्बैक की जरूरत नहीं है, यहां से निकल जा, तेरा हज कबूल नहीं है, यहां से चला जा, तेरी इबादत की जरूरत नहीं है। वो रो रहा है, एक साल देखा, दो साल देखा, तीन साल देखा, बाजी बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला देखते जा रहे हैं, सुनते जा रहे हैं। एक दिन पकड़ लिया, कहा कि भाई बता तो सही, तूने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है कि जिसकी वजह से रब की तरफ से यह आवाज आ रही है कि चला जा, तेरी हाजिरी की जरूरत नहीं है, क्या कर दिया है तूने। वो रोता हुआ कहने लगा कि हुजूर मामला यह है कि मैंने अपनी वालिदा के साथ बड़ी ज्यादती की है, मेरी वालिदा मुझसे नाराज है, जिस वजह से ये आवाजें आपको सुनाई दे रही हैं, लेकिन मैं करूं तो क्या करूं, किसके दर पे जाके खड़ा हूं, किससे जाकर मैं माफी तलब करूं। भाई बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला ने कहने लगे जाओ वालिदा के दरवाजे पे जाके खड़े हो और जाके वहां से माफी मांगो, वहां से माफी मिल गई तो यहां से माफी मिल जाएगी। वो कहने लगा कि माँ माफ नहीं करेगी, मैं इस कदर गलीज हूं, मैं इस कदर गंदा हूं कि मेरी मां मुझे माफ नहीं करेगी, क्यों नहीं करेगी, मैं चलता हूं साथ। बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला ने कहने लगे चलो मेरे साथ, चले गए, दरवाजे पे दस्तक दी, अंदर से बूढ़ी औरत ने पूछा कौन है, वो शख्स कहने लगा कि अम्मा जान मैं हूं, दरवाजा खोले। वाला ने कहा नहीं अल्लाह की कसम मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी, क्या तू फिर मेरे पास मुझे मारने के लिए आया है। गुजारो किनार होने लग गया, बाजी बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला ने आवाज दी, कहा कि बाजी दरवाजा खोले, मैं बाजी बिस्तामी आया हूं। बाजी ने जब बाजी बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला की आवाज को सुना तो आपने दरवाजा खोल दिया और फरमाया कि मैं सिर्फ आपकी आवाज पर दरवाजा खोल रही हूं, वरना इसकी आवाज पर क्या, यह कितना ही रोए मैं इसकी आवाज पर दरवाजा नहीं खोलूंगी। आखिर क्यों नहीं खोलोगी, ऐसा किया क्या है इसने। कहा हुजूर एक मर्तबा ये रमजान के महीने के अंदर नशे की हालत में आया शराब पी के, मैं बड़ा बड़ा करती थी शराब ना पिया कर, ये शराब पीकर नशे की हालत में रमजान के महीने में रोजे में आया और आकर कहने लगा मां जी मुझे रोटी दो, मुझे रोटी चाहिए। मां जी कहती है मैंने इसको कहा रोटी नहीं मिलेगी तुझे, रोजों का महीना है तुझे रोटी नहीं मिल सकती, रमजान का महीना है रोटी नहीं मिलेगी तुझे। इसने मुझे मारा, इतना मारा कि मेरे बाल सर के उतर गए और मेरे बालों को पकड़ के इसने मुझे तंदूर में फेंक दिया। वालदा ने अपने सर से चादर हटा के दिखाई, कहा देखो मैं सर से गंजी हो चुकी हूं, अब बताओ मैं इसको माफ करूं या ना करूं। बाजी बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला ने कहने लगे कि ठीक है इसकी सजा यही है कि इसको माफ ना किया जाए। उसका हाथ पकड़ा और वापिस चल पड़े, थोड़ी दूर चले, मां तो मां है ना,
सीने से लगाकर कहा करती थी मुझको, तू लाल है मेरा ना सता मुझको, पछताएगा एक दिन जब चली जाऊंगी, पछताएगा एक दिन जब चली जाऊंगी, ना चाहते हुए भी अकेला छोड़ जाऊंगी, जमाना देगा गर्मी की शिद्दत तुझको, याद करके रोएगा तू फिर मुझको। बड़ी मुद्दत से मेरी माँ ने सीने नहीं लगाया, बड़ी मुद्दत से मेरी माँ ने सीने नहीं लगाया, अब खाक में सो गई जब कुछ कहने का वक्त आया। माँ माँ थी थोड़ा चले थे, आवाज लगाई कि बाजी बिस्तानी रुक जाए आप सईदा के घर पर आए हो, सादात के दरवाजे पर आए हो और आप वापिस खाली लौट जाए, ऐसा नहीं हो सकता, आपके कहने पर मैं इसको माफ कर देती हूं। इतना जुमला मां की जबान से अदा हुआ था, गैब से फिर आवाज आई, ए बायजीद बिस्तामी इस बंदे को बता दो कि इसकी मां ने इसको माफ किया, मैंने भी इसको माफ कर दिया, और इसको यह भी बता दो कि जितने सालों से आकर यह हज कर रहा है सारे के सारे हज मैंने इसको कबूल कर लिए। माँ माँ है, माँ की मोहब्बत जब तक माँ और बाप होते हैं ना तब तक हम बच्चे होते हैं। हमें कभी ये जुमला सुनने को मिलता है, चाहे हम 60 साल के हो जाए, 70 80 साल के हो जाए, फिर भी मेरे बच्चे इधर आ जाए। तब तक बच्चा किसी से पूछा था क्या बड़े कब हुए, कहते जब माँ मर गई थी। क्यों भाई? तो उसके बाद लोगों ने बच्चा कहना छोड़ दिया, हमें उस वक्त पता लगा कि हम तो बड़े हैं। और आज माओ के साथ किस तरह का सुलूक किया जाता है, आज माओ के नाम पर मदर डे मनाया जाता है लेकिन स्टेटस पर सिर्फ उस दिन आके तस्वीर खींच के एक लगा देंगे कि आज हमने मदर डे मना दिया। क्या मां का सिर्फ एक दिन होता है? अरे सारे के सारे दिन मां के सदके में है, तो हर रोज मदर डे होना चाहिए, हर रोज मां की मोहब्बत में मां के साथ बैठना चाहिए। आज चंद मिनट के लिए, चंद सेकंड के लिए अगर पांच दोस्त बैठे हो ना, उनमें चंद सेकंड के लिए खामोश हो जाए तो आप देखिए सबसे पहला काम क्या होगा, जैसे मोबाइल निकाल के देखने लग जाए, क्या तो खामोश हो गए, कोई बात नहीं हो रही। आज ये भी जुमले सुनने को मिलते हैं कि मेरे बाप ने मेरी मां ने मुझे दिया क्या है, कभी बाप को देखा ही नहीं ना तूने काम करते हुए, कभी धूप के अंदर वो ईंटें ढोकर जब लेकर जा रहा होता कभी मां बाप को देखा ही नहीं ना, कभी बाप को ये देखा नहीं है कि खाना खाते हुए वो चल रुक में छोड़ देता है कि नहीं ये मेरे बच्चे खा लेंगे। वो किसी ने बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा था कि अगर चार सेब हो और पांच अफराद हो उनमें एक माँ हो चार बच्चे हो तो माँ ये कहते हुए सेब छोड़ देती कि मुझे सेब पसंद नहीं है, बच्चों को एक एक मिल जाए। आज हमारी औलाद या हम अपने माँ बाप के साथ कैसा बर्ताव करते हैं? हमारा तो जुमला, हमारा रहना, हमारा उठना बैठना माँ बाप के साथ इस तरह का होना चाहिए कि हम ना हो तो हमारे माँ बाप कहें कि मेरा बेटा नहीं आया अब तक, वो आता तो घर में रौनक हो जाती है, मेरा बच्चा तो चौधरी का चांद है, वो तो चांद का टुकड़ा है। ये अल्फाज तो माँ तब भी करे कहती है कि जब कोई उसके साथ बदसलूकी करे, फिर भी वो माँ यही कहेगी। लेकिन कितना ही अच्छा हो कि वो अच्छे अंदाज में कहने वाली हो। मेरे करीमा का मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस शख्स की नाक खाक आलूद हो गई, उस शख्स की नाक खाक आलूद है, उस शख्स की नाक खाक आलूद है, तीन मरतबा फरमाया। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल किसकी? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उस शख्स की कि जिसने माँ या बाप दोनों में से किसी एक को या दोनों को बुढ़ापे की हालत में पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत नाम हासिल कर ली। मेरे मुस्तफा करीम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बाने अक़दस से ये निकले कि उसकी नाक खाक का दूध हो, और तीन मरतबा निकले, और इसको अगर देखा जाए तो दूसरी तरफ ये भी है कि खिदमत करके जन्नत मिल जाएगी, दुनिया में ही जन्नत मिल जाएगी। आपने वो रिवायत सुनी होगी ना, एक शख्स आया अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी वालदा को अपने कंधों पर उठाकर एक वादी को पार करवाया कि जिस वादी पर अगर गोश्त का टुकड़ा डाला जाता वो जल भून के कबाब बन जाता, नंगे पांव मैंने अपनी माँ को सर पे कंधों पर उठाया और वहां से पार करवाया, क्या मैंने अपनी वालदा का हक अदा कर दी? मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तेरी पैदाइश के वक्त उसने जो तकलीफें उठाई थी, दर्द की शिद्दत के झटके हुए थे, उन झटकों में से एक का भी बदला अदा नहीं हुआ। हुकुम कितने हैं? अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ पर सबसे ज्यादा हक किसका है? फरमाया मां का। फिर अर्ज की, या रसूलल्लाह, फिर किसका? फरमाया मां का। फिर अर्ज की, या रसूलल्लाह, फिर किसका? फरमाया मां का। फिर अर्ज की, या रसूलल्लाह, किसका? फिर फरमाया वालिद का। उन्होंने लिखा कि मां का हक ज्यादा है, लेकिन जहां पर मां के कदमों तले जन्नत का कहा गया वहां पर वालिद भी जन्नत का दरवाजा है। जहां मां की कदर करनी है वहां वालिद की भी कदर करनी है। उलमा ने यह बात भी लिखी है कि अगर मां बाप का झगड़ा हो रहा हो, आप बीच में खड़े हो और वालिद कहे कि बता मैं ठीक हूं या तेरी मां गलत है, मां कहे कि तू बता बेटा मैं ठीक हूं या ये गलत है, तो उलमा ने लिखा कि ऐसे वक्त में वो साइड पे निकल जाए। अगर बाप की साइड पे जाता है मां की नाफरमानी होती है, मां की तरफ जाता है तो वालिद की नाफरमानी होती है, साइड पे हो जाए कि जज्बात में या किसी की कोई जाहिरी बात को देखकर या मोहब्बत में किसी की तरफ होगा तो दूसरे की नाफरमानी हो जाएगी। तो आज हम ये अजम करें, मैं ये भी समझता हूं और कई इस तरह के केसेस सामने भी हैं, देखे भी हैं, सुने भी हैं कि मां या बाप की तरफ से ज्यादती होती है, लेकिन वो ज्यादती को हंसी कबूल कर लो। आज है ना, ज्यादती हो रही है, लेकिन जब ये चले जाएंगे ना उस वक्त ये तमन्ना होगी कि काश ये बैठे हो फिर ज्यादती करें। बूढ़े हो गए, बिल्कुल मोहताज हो गए, और खिदमत करने वालों को अल्लाह क्या क्या देता है, क्या क्या देता है। एक शख्स को मैं जानता हूं, अभी भी इस्लामाबाद के अंदर है, एक तरफ वैसे भी थे जो 15,000 देते हुए रो रहे, एक तरफ ऐसा भी बंदा था कि उसका वालिद बिल्कुल काफी उम्र को पहुंच चुका है, पेशाब कजाए हाजत के लिए भी नहीं जा सकता था, इसका बेटा अपना सारा कारोबार छोड़ के हर वक्त वालिद के पास रहता। वालिद कहता है बात सुने जरा, मेरा यहां दिल नहीं लग रहा, चारपाई उठा बाहर रख, मैं वहां पे लेटूंगा। ये वालिद को कंधों पे उठाता, जैसे हम बच्चे को उठाते हैं ऐसे उठाता, वहां चारपाई रखवा के वहां पर उसको बिठाता। बूढ़ा बच्चे की तरह होता है, थोड़ी देर के बाद फिर बोला इधर आओ भाई, यहां पे दिल नहीं लग रहा यार, मजा नहीं आ रहा, यहां से उठाओ चारपाई वहां रखो। वो फिर जाता, वो बताता है कि इसी तरह करते करते पूरा दिन गुजर जाता है, और उसको रब ने इतना दिया हुआ है, इतना अता किया हुआ है कि उसके पास भी सर खुजाने का टाइम नहीं आता। वाली साहब फोत हो गए, वालदा भी फोत हो गई, सर खुजाने का टाइम नहीं। बात जगह पे ये भी जुमला सुनने को मिला होगा कि यार ये पढ़े हुए नजर तो आ रहे हैं ना, जैसे भी है लेकिन नजर तो आ रहे हैं, जब नजर नहीं आएंगे ना फिर जरा सोचें, फिर देखें, समझने की कोशिश करें। एक शख्स मुझे मिला तकरीबन, मेरा ख्याल 80 साल उम्र है उसकी, कहता जब से वालदा गई है ना
तब से लेकर आज तक कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा कि माँ याद ना आई। जिनके माए नहीं है उनको भी पता होगा, जिनके वालिद नहीं है उनको भी पता होगा कि कहीं ना कहीं पर मोड़ पे, किसी ना किसी मोड़ पे याद आ जाती होगी। आज खाने के लिए कुछ मांगे तो शायद मना कर दिया जाए, लेकिन माँ वाहिद वो थी कि एक बेटे का पसंद का अलग बनाती थी, इस बेटे के पसंद का अलग बनाती थी, इस बेटे की पसंद का अलग बनाती, इस बेटे की पसंद का अलग बनाती थी, वो कभी नहीं थकती थी। और किसी ने